हेलो गाइस, मैं वल रामदास और आप लोग देख रहे हैं राम इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आज एक ख़ास वीडियो है जो कि आपका बेस ट्यूब के ऊपर है गाइस। तो इस पे हमारा जो बेस ट्यूब है यहाँ पर ऑलरेडी पावर अगर आ रहा है, लेकिन आपका जो ऑडियो है वो नहीं आ रहा है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। बेस ट्यूब आपका कोई भी कंपनी हो सकता है, कोई बात नहीं है। अगर सर्किट आपका इस तरह का है SMD सर्किट, तो इसमें फॉल्ट कहाँ पर हमारा है, तो इस वीडियो में थोड़ा बहुत मैं आपके साथ में डिटेल्स से बात करने वाला हूँ। आपका अगर इस साइड में पावर अगर कंप्लीट आ रहा है तो आपको सबसे पहले स्टेप आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि आपका मॉसफेट जो है, जो यहाँ पर जो आपका ट्रांजिस्टर लगा हुआ मॉस, तो इस ट्रांजिस्टर को आपको चेक कर लेना है। सबसे पहले शॉर्ट तो नहीं है, अगर शॉर्ट नहीं है तो सही है। और आपको यहाँ पर ये सबको भी चेक कर लेना है, कोई बात नहीं, आपको चेक कर सकते हो, कोई बात नहीं। अगर चेक नहीं करेंगे तो भी सही होगा, लेकिन आपको ये दोनों को जरूर से चेक कर लेना है अगर ऑडियो नहीं आ रहा है तो। और आपको साथ में आपको उसके बाद का ऑप्शन है, इन दोनों रेजिस्टेंस को जरूर से चेक करना है, क्योंकि ये फ़िल्टर के काम करते हैं। कभी कभार ये दोनों ख़राब होने पर आपका साउंड जो है वो फट जाएगा, ये दोनों ख़राब हो जाएगा। अगर बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है तो आपको क्या चीज़ चेक करना है, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर दो रेजिस्टेंस दिया गया है, जो कि रेजिस्टेंस का वैल्यू आपका 330 ohms का होना चाहिए। तो यहाँ पर जला हुआ रेजिस्टेंस, तो मैं आइडिया से आपको बोल रहा हूँ 300 के ऊपर ही ये रेजिस्टेंस जो है वैल्यू लगा हुआ है यहाँ पर। और यहाँ पर से आपका क्या होगा, सप्लाई जो है यहाँ पर से आपको 35 वोल्ट 35 वोल्ट से लेकर नीचे 25-26 वोल्ट यहाँ पर होता है, जो कि उससे कन्वर्ट होके हमारे यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव सप्लाई बनाया जाता है, जो कि IC के लिए बनाया जाता है। तो यहाँ पर जो हमारा फॉल्ट है गाइस, तो यहाँ पर जो IC जो है ये आपका कन्वर्ट किस तरह से होता है IC सप्लाई, यहाँ पर होगी आपका इस तरफ हो गया सप्लाई ज़्यादा और इस तरफ आपको कम सप्लाई देना पड़ेगा। जैसे कि 15 वोल्ट हमको यहाँ पर चाहिए, हमको 15 वोल्ट माइनस और 15 वोल्ट प्लस चाहिए, जो कि आपका IC के लिए होता है सप्लाई। जो बेस IC के लिए होता है 488 IC जो ये लगा हुआ है, यहाँ पर जो IC लगा हुआ है इन दोनों की सप्लाई देने के लिए हमको, ये IC को सप्लाई देने के लिए जो फिल्टर का काम करता है ऑडियो सप्लाई, तो यहाँ पर देने के लिए हमको इन दोनों रेजिस्टेंस से पॉजिटिव सप्लाई और नेगेटिव सप्लाई बनाया जाता है। और यहाँ पर सप्लाई कहाँ से आता है, यहाँ पर मॉसफेट के थ्रू इन दोनों को इस बूस्ट के थ्रू जो बक कन्वर्टर है इसके थ्रू हमको यहाँ पर सप्लाई ज़्यादा हो जाता है। ज़्यादा होने के बाद हमको यहाँ पर प्राप्त होता है ज़्यादा सप्लाई, और यहाँ से कन्वर्ट होकर वापस हमको यहाँ पर कम करना है, जो कि 15 वोल्ट बनाना है। तो इसके साथ में आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ग्राउंड से एक जीनर दिया गया है, जो कि 15 वोल्ट के लिए जीनर है। यहाँ पर आपको माइनस जीनर चाहिए, यहाँ पर माइनस वोल्ट आएगा, जो कि जीनर को उल्टा लगा हुआ है, तो यहाँ पर 15 वोल्ट माइनस आएगा और यहाँ पर 15 वोल्ट प्लस आएगा। तो हमारा इस किस्म में क्या था, यहाँ पर शॉर्टिंग था जो जीनर, तो ये वाला जीनर है, जो कि जीनर को हमने ओपन कर दिया हो। यहाँ पर जीनर बैठा हुआ था जो पॉजिटिव सप्लाई है। तो यहाँ पर अभी हमने जीनर को खोल दिया, लेकिन यहाँ पर हमारा इधर भी जितना वोल्ट आएगा यहाँ पर भी वही वोल्ट आएगा, क्योंकि हमने जीनर नहीं लगाया और यहाँ पर सप्लाई को घटाई नहीं। जो जितना वोल्ट का जीनर लगाएंगे यहाँ पर उतना ही सप्लाई यहाँ पर प्राप्त होगा, ग्राउंड के साथ कनेक्ट होगा यहाँ पर। और यहाँ पर एक कैपेसिटर दिया गया है, उस SMD कैपेसिटर, ये बड़ा वाला एक दिया गया है, छोटा वाला एक दिया गया है। ये कैपेसिटर शॉर्ट होने पर भी आपका इस तरह का सप्लाई जो है वो ड्रॉप हो सकता है। तो हमारे केस में क्या हुआ, जीनर खराब था, जीनर हमने यहाँ पर ओपन कर दिया तो यहाँ पर सप्लाई आ गया, लेकिन ज़्यादा सप्लाई आया हुआ। तो यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा, 15 वोल्ट सप्लाई के लिए एक जीनर डायरेक्ट यहाँ पर लगाना पड़ेगा, तो हमारा जो सप्लाई आई है परफेक्ट काम होगा। लेकिन अब अभी जो हमारा है इस पर ऑडियो आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर सप्लाई ज़्यादा दे रहा है तो हमारा ये IC ख़राब हो जाएगा, तो इसीलिए हमको यहाँ पर जीनर देना ज़रूरी है। ठीक है, तो हम यहाँ पर जीनर दे देता हूँ। तो गाइस हमने यहाँ पर जो जीनर है लगा दिया हूँ, साथ में देख सकते हैं ये हमने बड़ा जीनर यहाँ पर यूज़ किया हूँ। और यहाँ पर भी माइनस वोल्ट पे भी मैंने जीनर एक चेंज कर दिया, और जो पहले वाला जीनर था उसको भी साथ में रिप्लेस कर दिया हूँ। तो गाइस हमने यहाँ पर जो जीनर लगाने के बाद
हमारा जो बेस है वो ऑलरेडी आ चुका है।